जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम है आपको ज़ीरो टू हीरो यूट्यूब चैनल में। बात करते हैं आज हमस्टर कॉम्बैट पे। हमस्टर कॉम्बैट पे बात करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इन्होंने एक ट्वीट किया है। सबसे पहले अगर मैं वो ट्वीट आपको दिखाऊं तो उसके बाद जो इस पे प्रोसेस रहेगा वो मैं आपको बता दूंगा। ये इन्होंने एक अपने टेलीग्राम चैनल पे और अपने ट्विटर हैंडल पे ये चीज़ लिखी है कि एयर ड्रॉप विल डिपेंड ऑन द प्रॉफिट per hour and some other activity parameter that we will reveal later, not the coin balance। ठीक हो गया। अब ये क्या कह रहे हैं कि आपको जो रिवार्ड दिया जाएगा वो पर हार जो आपकी स्पीड है उस पर और सम अदर एक्टिविटीज़ जो होंगी उस पे होंगी। अब अदर एक्टिविटीज़ क्या होंगी कि वो जो डेली हम यहाँ पे एयर ड्रॉप के सेशन पे जाके यहाँ पे अर्न के सेशन पे जाके यहाँ जो डेली चेक इन करते हैं, एक तो ये होगा डेली रिवार्ड का जो सेशन है, एक ये होगी, और दूसरा हम जो डेली जो कम्बो कार्ड लगाते हैं दूसरी एक्टिविटी ये होगी, और तीसरी जो एक्टिविटी होगी वो हम जो साइफर कोड लगाते हैं ये एक्टिविटी होगी। सबसे पहले बहुत सारे दोस्तों को यहाँ पे साइफर कोड लगाने में प्रॉब्लम आती है। सबसे पहले आज वो कोड आपके सामने यहाँ पे लगा देते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना होता है, एन पर टैब पे आपने क्लिक करना होता है। 3 बार आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, 1 2 और 3। यहाँ पे 3 दफ़ा मैंने क्लिक किया। यहाँ पे देखें मेरी स्क्रीन जो है वो यहाँ पे थोड़ी सी आप यूँ समझ लें रेड कलर की हो गई है। अब सबसे पहले क्या करना है कि आज का जो ऑप्शन है वो है वॉलेट। ठीक है, आपने क्या करना है कि उन्होंने लिखा हुआ है, जिस तरह मैं आपको डेली यहाँ पे अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर करता हूँ कि एक डॉट सा बना होता है, उसके बाद लाइनें होती हैं, उनको किस तरह आपने यूटिलाइज़ करना है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो सबसे पहले है वॉलेट W। आपने सबसे पहले क्या करना है, एक डॉट लगाना है और उसके बाद 2 लाइनें लगानी है। डॉट के साथ लगाएंगे, एक दफ़ा क्लिक किया, 2 लाइनें, एक और ये 2। यहाँ पे देखें ये मेरा लिखा आ गया W। अब अगला है एक डॉट और एक लाइन, एक डॉट एक लाइन। यहाँ पे देखें ये दूसरा 2 ऑप्शन हो गए। और तीसरा है एक डॉट एक लाइन और 2 डॉट, एक डॉट एक लाइन, एक डॉट 2 डॉट। ठीक है, ये देखें ये लिखा आ गया। और फिर तीसरा ऑप्शन है कि यहाँ पे डबल एल है, इसी तरह सेम इस तरह लिखा आएगा, एक डॉट एक लाइन 2 डॉट, एक डॉट एक लाइन, एक डॉट 2 डॉट। ये ऑप्शन आ गया। ठीक है, उसके बाद ई का ऑप्शन है, यहाँ पे लिखा हुआ है एक डॉट, और उसके बाद टी का ऑप्शन है, यहाँ पे लिखा हुआ है एक लाइन। ठीक है, एक दफ़ा आप इस तरह प्रेस करेंगे ना, ये लाइन का ऑप्शन आता है, इस तरह आप प्रेस करेंगे, ये देखें यहाँ से ये जो प्राइस है ये यहाँ से मुझे मिल गई है। उम्मीद करता हूँ ये आपको ये समझ आ गई होगी। अब जो इसका दूसरा प्रोसेस है, पर हार जो स्पीड है इसकी ये वाली, तो ये आपने कैसे इंक्रीज़ करनी है। आपने क्या करना होता है, माइन के सेशन पे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं। ये जो बहुत सारे आपको टोकन नज़र आ रहे हैं ये सारे आपके लॉक होंगे। आपने क्या करना है कि मसलन जिस तरह ये फ़ैन टोकन लिखा हुआ है ना, ये आपका लॉक होगा। इसके नीचे उसने लिखा होगा किसी टोकन के बारे में कि उसको इतने लेवल तक इंक्रीज़ करें, तो ये जाके आपका फ़ैन टोकन यहाँ से ओपन हो जाएगा। जिस टोकन के बारे में यहाँ पे लिखा होगा आपने वो उसी टोकन को यहाँ से ओपन करना है। जिस तरह ये लिखे ना, ये नीचे लिखा हुआ कि शॉर्ट स्क्वीज़ जो है ये आपने जो इसको 10 लेवल तक आपने यहाँ से इसको ओपन करना है। उसके बाद ये जो ऑप्शन है हमारा ये ओपन होगा। अब ये हमने कहीं ढूंढना है, उसके बाद ये जो इसको ढूंढ के 10 लेवल तक हम इसको अपडेट करेंगे, उसके बाद हमारा यहाँ से ये ओपन हो जाएगा। ठीक हो गया। अब तीसरा जो ऑप्शन है यहाँ पे कार्ड्स का होता है, और जिससे आपको पॉइंट मिलेंगे। ये बहुत सारे दोस्तों को यहाँ पे समझ नहीं आ रही होती, और यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे ढूंढने की कोशिश करता हूँ, आपको लाइव दिखाने की कोशिश करता हूँ, और यहाँ पे अगर मुझे समझ आती है तो ये मैं आपको आज के बता देता हूँ। एक एक्स का है कार्ड, दूसरा डाउ का है, और तीसरा जो है वो ट्रेडिंग बोर्ड्स का है। ठीक है, सबसे पहले हम एक्स को यहाँ पे देख लेते हैं कहाँ पे होगा, और यहाँ पे एक्स नहीं है, फिर आपने यहाँ आगे क्लिक कर देना होता है। यहाँ पे देखें यहाँ पे एक्स मौजूद है, और ये एक्स मुझे मिल गया। और इसके बाद डाउ का मैंने ढूंढना है, उसके बाद फिर तीसरा जो है वो ट्रेडिंग बोर्ड्स का होगा। ठीक हो गया। अब यहाँ पे एक कार्ड मेरा लग चुका है, अब 2 कार्ड मैंने और ढूंढने हैं, एक डाउ का है, एक ट्रेडिंग बोर्ड का है। ठीक है, यहाँ पे मार्केट के सेशन पे, यहाँ पे PNR के सेशन पे मैंने देख लिया, यहाँ पे तो नहीं है। अब मार्केट के सेशन पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं इसको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करूँगा और नीचे देखता हूँ, यहाँ पे देखें ये दोनों गट्ठे पड़े हैं। ठीक है, एक डाउ का है, दूसरा
ट्रेडिंग बोर्ड्स का है। तो सबसे पहले मैं डाउ पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जैसे ये मेरा कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद जो नेक्स्ट है वो ये यहाँ से मुझे मिल जाएगा ट्रेडिंग बोर्ड्स का। अब इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से ये भी मेरा ऑप्शन यहाँ पे मेरा ओपन हो जाएगा और यहाँ से मुझे जो 50 लाख जो कॉइन का जो प्राइस है वो यहाँ से जो पूल है रखा गया होता है वो यहाँ से मुझे जो प्राइस होती है वो यहाँ से मुझे मिल जाएगी। ठीक है, इतना सा काम होता है। आपने डेली यहाँ से काम करना होता है। एक तो आपने कार्ड लगाना है, दूसरा साइफर कोड लगाना है, तीसरा आपने पर हार जो स्पीड है इसकी ये यहाँ से इंक्रीज़ करनी होती है। इसी बेस पे आपको एयर ड्रॉप मिलेगा। अगले माह इसकी लिस्टिंग है। उम्मीद करता हूँ कि ये एक अच्छा और हमें तगड़ा प्रॉफिट भी दे के जाएगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में। तब तक अपना और हमारे चैनल का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।